हाय, दिस इज़ विवेक। मैं आप सबका इस YouTube चैनल पे स्वागत करता हूँ। कैसे हो आप सब? बढ़िया। ये जो CHSL का सीरीज चल रहा है उसमें से ये 6th पेपर है एंड दैट इज ऑफ 3 जुलाई सेकेंड शिफ्ट। 3 जुलाई सेकेंड शिफ्ट का पेपर है, हम लोग करने वाले हैं। और मैंने एक प्लेलिस्ट भी बना दी है आप लोगों को, अगर प्रीवियस शिफ्ट का देखना है। जैसे अभी तक का 5 पेपर हो चुका है, 2 जुलाई, 1 जुलाई, तो वो सारे प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। आप लोग चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। क्लियर? चलिए बढ़िया। और हाँ, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, लाइक और शेयर कर दीजिए इसको, ताकि आगे कंटिन्यू कर सकूँ मैं। ठीक है, बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में कह रहा है द रेशियो ऑफ स्पीड्स ऑफ ए एंड बी इज 3:5। अगर कह रहा है स्पीड का रेशियो, सबसे पहले तो ये जान लेते हैं स्पीड का रेशियो और टाइम का रेशियो में क्या रिलेशन होता है। अगर स्पीड का रेशियो 3:5 है तो टाइम क्या हो जाएगा 5:3। तो वही बोल रहा है कि ए अगर 24 मिनट्स लेता है तो ए का टाइम पहले निकाल लेंगे। कैसे निकलेगा टाइम? 5:3। अब बोल रहा है ए 24 मिनट्स ज़्यादा लेता है बी से एक सर्टेन डिस्टेंस कवर करने के लिए। ठीक है, ए कितना लेता है 24 मिनट्स ज़्यादा। ये तो 2 यूनिट ज़्यादा ले रहा है। 2 यूनिट अगर 24 को इंडिकेट करेगा, 24 मिनट्स को, तो 1 यूनिट किसको करेगा 12 मिनट को। तो ए को कितना टाइम लग रहा है 60 मिनट्स। तो पूछ रहा है बी विल टेक टू सेम डिस्टेंस, बी कितना टाइम लगेगा 30 मिनट्स, 36 मिनट्स। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 2 विल बी द आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कह रहा है, एक ट्रायंगल ए बी सी है। क्लियर? पहले ट्रायंगल ड्रॉ कर ले। एक ट्रायंगल है, गिवन है ए बी सी। अब यहाँ पे कह रहा है ए डी बाइसेक्टर है एंगल ए का। तो यहाँ पे ए बी एंड ए सी ट्रायंगल का क्या है, साइड है। बी सी को डी पे क्या कर रहा है, मिल रहा है। ठीक है, बी सी को डी पे मिल रहेगा। अगर बी सी इक्वल टू, बी सी का लेंथ कितना दिए हुए है ए। क्लियर है? ए सी इक्वल टू बी, ये साइड बी है, ए बी इक्वल टू सी, ये साइड सी है। ठीक है, किसी भी ट्रायंगल का तीनों साइड दिया हुआ है। फिर क्या कह रहा है, देन बी डी माइनस डी सी का वैल्यू फाइंड करना है। कैसे करोगे फाइंड? सबसे पहले तो देखो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम यहाँ पे यूज होगा। एंगल बाइसेक्टर थ्योरम में क्या होता है, जब किसी एंगल को कोई लाइन बाइसेक्ट करेगी, ठीक है, तो जो ट्रायंगल के साइड का रेशियो होगा वही उस जिस साइड को बाइसेक्ट करेगी वही रेशियो होगा। ठीक है, मेरे कहने का मतलब हुआ ए बी बाई ए सी का रेशियो क्या है सी बाई बी, और यही रेशियो किसका होगा बी डी बाई सी ई डी सी का। क्लियर है? तो अगर बी डी का लेंथ निकालना चाहें तो बी डी का लेंथ क्या हो जाएगा, बी डी का लेंथ क्या हो जाएगा, अगर बी डी सी है, ठीक है, बी डी क्या है सी बाई ए प्लस बी, है ना, सॉरी सी प्लस बी। सी किस में से हो जाएगा, यहाँ पे अगर सी है और ये बी है तो टोटल लेंथ क्या हो जाएगा सी प्लस बी, सी प्लस बी आउट ऑफ सी। ठीक है, सी आउट ऑफ बी प्लस सी इंटू ए, ये हो गया बी डी का लेंथ। फिर डी सी का लेंथ क्या हो जाएगी बी बाई सी। क्लियर है? इंटू ये क्या हो जाएगा ए, है ना।
अगर ये लेंथ क्या दिया हुआ है, सी दिया हुआ है, ये बी दिया हुआ है और टोटल ए दिया हुआ है, तो टोटल लेंथ का अगर सी प्लस बी इक्वल टू ए दिया हुआ है और सी हमें फाइंड करना है, तो क्या करेंगे, ए बाई सी प्लस बी इंटू ए सी, ठीक है ना। तो वही किया मैंने यहाँ पे। अब यहाँ पे दोनों को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट कर देना। सब्ट्रैक्ट करने पर क्या हो जाएगा, कॉमन आ जाएगा, ए सी बाई बी प्लस सी माइनस बी बाई बी प्लस सी। क्लियर है। तो देखते हैं ऑप्शन में क्या है, सी माइनस बी, इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं बी प्लस सी इंटू ए। देखिए सी माइनस बी इसी में है, ए भी इसी में है, तो ऑप्शन नंबर 3 विल बी द राइट आंसर। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 3 ग्राफ का क्वेश्चन है। एक तो ब्लू एंड दूसरा मरून, दो कलर गिवन है। यहाँ पे कुछ धुंधला सा भी दिख सकता है, मैं बताते चलता हूँ। एवरेज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इनरोल्ड इन, क्या होगा, इनरोल्ड इन बी ड्यूरिंग 15, 16, 18, what percentage more than the number of students enrolled in A during 17, 15, 16, 18 में बी में इनरोल कितना हुआ है, इंस्टीट्यूट भी ये है मैरून कलर, ठीक है, मैरून कलर में है, मैरून कलर में। तो 15, 16, 18, 15, 16, 18 में देखना है 360, 15 में कितना है, यह है 360, 360। उसके बाद फिर 16 में कह रहा है, कहाँ पे कह रहा है, 16 में, ये क्या है 375। उसके बाद फिर कह रहा है 2018, 225। अब सारे को ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा 33628, 800, 960। और इसका एवरेज भी निकालना है, 960 का एवरेज क्या हो जाएगा 320। इसको कंपेयर करना है किससे, व्हाट परसेंटेज मोर देन द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इनरोल्ड इन ए ये वाला हो गया ब्लू वाला। 17 में ए कितना है, ए है ये 250 है। क्लियर है, 250। तो 250 से ये कितना परसेंटेज ज़्यादा है, 50 + 20, 70 ज़्यादा है, कितना में से 250, 25, और ये 0 है ना 104, तो 7 4 जा 28%, ऑप्शन नंबर 1। फिर है x + 1 = x + 1 / x बाई इक्वल टू 7, तो x³ + 1 / x³ पूछ रही है। कैसे फाइंड करेंगे, ये तो इजीली है, किसी नंबर का क्यूब कर देना है। तो इसका तो फॉर्मूला ही याद करना होगा, आपको याद होना चाहिए, होगा ही सबको। क्या हो जाएगा इसका, AQ, अगर मान लो ये A है गिवन, तो AQ - 3A, ठीक है। तो अगर ये A का वैल्यू 7 है, तो 7 का क्यूब -3 × 7, 343 - 21, तो क्या हो जाएगा 2 2 और फिर 3 322, ऑप्शन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 5, ये बस हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन रिवाइज हो रहा है, ठीक है। और ये हो सकता है कि CHSL 19 में भी सेम क्वेश्चन आ जाए। तो सीधे आपको क्या देखना है, इसका स्क्वायर कर देना है, ठीक है। बता चुका हूँ मैं, AQ - BQ का फॉर्मूला होता है A - B × A² + AB + B²। मीन्स ये जो है A है टोटल, और यहाँ पे x² पहले से लिखा हुआ है, तो A का वैल्यू क्या होगा, सिर्फ न्यूमेरिकल होगा, न्यूमेरिकल का स्क्वायर कर देंगे, तो ये A का वैल्यू आ जाएगा कि क्या आ जाएगा 2 × 25, 50। B का वैल्यू क्या आ जाएगा 5√2 × 5√10, ठीक है, √2 × √5। C का क्या आ जाएगा √5 का स्क्वायर 5। तो A का वैल्यू 50 प्लस C का वैल्यू 5 माइनस √10 × B मीन्स √10 × 5। क्लियर है, 10√5 B का वैल्यू है, क्या हो जाएगा -10 × 5, 50। तो 50 + 5 - 50, आंसर आ जाएगा 5,
ऑप्शन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कर रहा है, 2 नंबर्स ए एंड बी आर इन द रेशियो 5:2। 2 नंबर है, 2 रेशियो में 5:2। 4 इज एडेड टू ईच नंबर देन दिस रेशियो बिकम्स 9:4। कोई नंबर अगर ऐड करें, 4 इज एडेड टू ईच नंबर, हर एक नंबर में ऐड हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले तो देखते हैं कि दोनों में क्या इंक्रीज सेम हो रहा है, 2 to 4 नहीं हो रहा है, तो क्या करेंगे, सेम कर लेंगे। कैसे, इन दोनों का डिफरेंस 5 हो गया, इन दोनों का डिफरेंस 3 हो गया, तो क्या कर लेंगे, मल्टीप्लाई करके इक्वल करना है हमें, क्या करना है, इक्वल करना है। तो इसको कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, ये मान लो 3 हो गया, ये 5 हो गया, तो इसको 5 से करेंगे और इसको 3 से करेंगे, तो हो जाएगा 25 और 5 2 जा 10, फिर क्या हो जाएगा 9 3 जा 27, 4 3 जा 12। अब देखते हैं 2 का इंक्रीज हो रहा है और इसका वैल्यू 4 गिवन है, तो हमें क्या करना है, 1 इक्वल टू वैल्यू आ गया 2। पूछ रहा है 5 इज सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम ईच ऑफ द ओरिजिनल नंबर, मीन्स ओरिजिनल नंबर क्या हो जाएगा 50 एंड 20। तो 5 अगर सब्ट्रैक्ट करें तो क्या हो जाएगा 15 और 45, मीन्स 3:1। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिर ग्राफ का क्वेश्चन ही है। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इनरोल्ड इन ए, इंस्टीट्यूट ए ये है, 14 16 18 में देखते हैं, यहाँ जो 14 में है इंस्टीट्यूट ए में, मीन्स ब्लू वाला, तो ये 160 है, कितना है ये पे 14 में है 160। जूम करने दीजिए 1 सेकेंड। वन 160 ही है, ठीक है, 160 यहाँ पे है 2014, ये यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। आप PDF क्यू मैथ की साइट से डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से दिख जाएगा आपको। फिर कर रहा है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इनरोल्ड इन ए ड्यूरिंग 14 16 एंड 18। 16 में हो गया 300, 18 में क्या कह रहा है, 18 में कह रहा है 260 है। इज व्हाट परसेंटेज, तो सबसे पहले तो क्या करेंगे, 3 2 5 2 7 8 8 20 आ गया, वन 160 था यहाँ पे, ठीक है 160, तो यहाँ पे 720 होगा, 720। फिर कह रहा है यहाँ पे ऑफ द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इनरोल्ड इन बी ड्यूरिंग द 5 ईयर्स, बी का सारे 5 ईयर्स का लिखना है, ठीक है। तो बी का मैं बता देता हूँ क्या क्या है, 225 है 14 में, 15 में क्या है 360 है, 16 में क्या है 375, फिर है 325, फिर है 225, इसको ऐड कर लेते हैं 5 0 15 10 हो जाएगा, ठीक है। अब पूछ रहा है इससे ये कितना कम है, ठीक है, व्हाट परसेंटेज ऑफ द टोटल नंबर। अच्छा ये कितना परसेंटेज है, 151 इंटू 0, तो इसको हम यूँ लिख सकते हैं 151। अब ये कितना टाइम्स हो जा रहा है, 15 से अगर 4 टाइम्स करें तो 160, 15 4 जा 60, 40, 600, 151 है तो 6040 टाइम्स होगा। और फिर यहाँ से क्या बच गया 1200, कितना 15 7 जो 1050, और यहाँ पे 7 1057,
तो इसका आंसर आ जाएगा 40.68 एंड समथिंग। तो इसको हम 47.7 लिखेंगे। तो ऑप्शन में क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन 8। क्वेश्चन नंबर 8 में देखते हैं क्या कह रहा है। अ सर्टेन amount sum amounts to 29,000 in 4 years at 10% per annum when the interest is compounded annually। जब इंटरेस्ट क्या हो? कंपाउंडेड हो रहा हो एनुअली। व्हाट इज द सिंपल इंटरेस्ट? तो देखते हैं 10% 4 ईयर का क्या होता है? 4641। ये तो आपको याद रखना पड़ेगा। 46.41% अगर दिया हुआ है 29,282, तो देखते हैं 46 टू जा तो ऐसे ही हो जाता है, मीन्स ये तो हो जाएगा। टोटल अमाउंट है तो 146% हो जाएगा। 146 से अगर इसको कैंसिल करें तो सीधे 2 टाइम्स में कैंसिल हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे डेसिमल है तो 14641/100 होगा ना। अगर ये कैंसिल हो गया तो बचा क्या यहाँ पे? 100। और अगर इतना परसेंट है 1% क्या हो जाएगा? 1% हो जाएगा 2 × तो 100% प्रिंसिपल मान लेते हैं तो क्या हो जाएगा? 20,000। अब देखते हैं क्या कर रहा है क्वेश्चन में। सिंपल इंटरेस्ट ऑन द सेम सम फॉर द सेम टाइम एट द सेम रेट। सेम सम रेट वही है, टाइम भी 4 ईयर्स है। आ गया 0 तो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। 2000 × 4 मीन्स 8000 विल बी द आंसर। ऑप्शन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 9। ग्राफ में देखते हैं व्हाट इज द रेशियो ऑफ द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स enrolled in A during 15 and 18 to that of students enrolled in B during 14 and 16, 14 और 16। सबसे पहले देखते हैं स्टूडेंट्स 2015 का A में क्या है। 2015 का A में क्या है? 2015 का A 280 है। फिर 18 में कह रहा है, 18 में क्या है? 260 है। अगर दोनों को सम करें तो क्या हो जाएगा? 540। और B का 14 का कंपेयर करना। B का क्या है? 14 में, तो B का 14 में क्या हो जाएगा? 375 है। ये है 375। फिर है 16 में, 16 में 225, ये तो दिख रहा होगा 225, 375 225, तो ये ऐसे ही 6 हो जा रहा है। 9 6 जा 54, 10 6 जा 60, मीन्स 9:10। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10। अ रेक्टेंगल ABCD इज इंस्क्राइब्ड इन अ सर्कल विथ सेंटर O। कह रहा है एक रेक्टेंगल इंस्क्राइब्ड है एक सर्कल में विथ सेंटर O। सबसे पहले रेक्टेंगल ड्रॉ करते हैं, फिर ये सर्कल हो गया विथ सेंटर O, सेंटर O। इसका डायगोनल CA को पहले तो ABCD इज इंस्क्राइब्ड, ठीक है। ABCD इज इंस्क्राइब्ड इन अ सर्कल विथ सेंटर O। डायगोनल CA को प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। CA से आना चाहिए, CA को प्रोड्यूस कर दिया मैंने। आउटसाइड द सर्कल ED इज टेंजेंट टू ए सर्कल एट D। ED देखो यहाँ से भी एक टेंजेंट है और ये दोनों का मिलन बिंदु जो है E है। E कहाँ पे मिल रहा है? जहाँ पे इसका डायगोनल मिल रहा है। अगर AC गिवन है, AC मान लो ये 2 है तो BC क्या हो जाएगा? X हो जाएगा। मीन्स AC 2BC है, BC का डबल है, तो मेजर क्या हो जाएगा? DEC का। DEC मीन्स ये एंगल निकालना है। मान लेते हैं ये एंगल अल्फ़ा है,
तो रेक्टेंगल का प्रॉपर्टीज आपको पता ही होगा कि ये 90 डिग्री होता है, एवरी एंगल ऑफ आर रेक्टेंगल इज 90 डिग्री। तो अगर ये 90 डिग्री हो गया तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए, ये दिख रहा है 1/2 मीन्स साइन थीटा का अगर रेशियो देखें साइन 30, तो साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस, मतलब 1/2। तो ये एंगल 30 डिग्री हो जाएगा, तो ये भी अल्टरनेट एंगल से 30 डिग्री होगा जरूर होगा। अगर ये 30 हो गया तो ये क्या हो जाएगा 60, और ये अगर 60 हो गया तो ये लीनियर इक्वेशन से 120। अगर ये 120 हो गया तो अब देखते हैं ये इस एंगल के सामने वाला ये है और इस एंगल के सामने वाला ये है, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, इसका भी 30 हो जाएगा। आया समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, बाई सेलिंग एन आर्टिकल फॉर 2300 रेखा गेंस 25%। अगर किसी आर्टिकल को 2300 में सेल कर रहा है तो ये 25% का गेन कर रहा है, मीन्स 125 5/4। ठीक है, 5 अगर 2300 है तो क्या हो जाएगा, 5 4 जो 20, 5 6 जो 30, 460। इसको अगर मल्टीप्लाई करने लग गए तो क्या हो जाएगा, 4 4 जो 1600, 4 6 जो 240 मीन्स 1840। क्लियर है, ये आ गया 1840 कॉस्ट प्राइस। अब क्या कह रहा है, इफ़ ही सेल्स इट फॉर 1955, कितने ज़्यादा में बेच रहा है, 115। तो लॉस या गेन परसेंट पूछ रहा है, इसमें तो साफ है, ऑब्वियस है कि सेलिंग प्राइस क्या है, ज़्यादा है तो प्रॉफिट ही होगी। प्रॉफिट होगा तो 1840 में बाई 0। अब देखते हैं कैसे कैंसिल करेंगे। 115/184 आया, तो यहाँ पे 2 टाइम्स कैंसिल करते हैं, 5 2 जा 10, 9 2 जा, तो हो जाएगा 575/92। देखते हैं कितना टाइम्स होता है, 9 6 जा 45, 9 7 जा 63, तो 6 टाइम्स ही होगा। उसके बाद तो फिर बचेगा क्या, 9 6 जा 45, 6 2 जा 12, 462। तो 462, तो यहाँ पे बच गया 38 + 75 113। ठीक है, 113 बच रहा है, तो कितना टाइम्स आएगा, 92 6 जा 9 6 जा 54, 6 2 जा 12, 552 552 होगा। ठीक है ना, तो बचेगा कितना, 552 में 5 और 25 बचेगा, तो 492 से डेसिमल देंगे तो क्या होगा, 9 2 जा 38, यहाँ पे 6.25 आएगी आंसर। प्रॉफिट हो रहा है 6.25 का। सबसे पहले तो 6.25 दो ऑप्शन में है, दो ऑप्शन में से प्रॉफिट किस में है, थर्ड वाले ऑप्शन में है। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या कह रहा है, ABCQPR, ABCQPR इन दोनों का एरिया का रेशियो 9:16 है, तो साइड का रेशियो क्या हो जाएगा, 3:4। मीन्स अगर इसका साइड 3 है तो इसका 4, दोनों का रेशियो आ गया। अब AB 12 दिया हुआ है, BC इज गिवन 6, AC 9, देन QR इज इक्वल टू QR ये पूछ रहा है, तो 3 3 जा 9, तो 4 3 जा 12, ऑप्शन नंबर 1। क्लियर है, जल्दी से करते चलते हैं। 13 नंबर में कह रहा है, अ वायर इज इन द शेप ऑफ ए रेक्टेंगल हुच साइड आर इन द रेशियो। देख लो, एक वायर है जो क्या है, रेक्टेंगल के शेप में है, ये रेशियो है 4x मान लेते हैं, इसको 7x मान लेते हैं। इट वाज इनिशियली इन द शेप ऑफ अ सर्कल ऑफ रेडियस, किसी रेडियस के ये सर्कल के फॉर्म में था जिसका रेडियस 31.5, इसको हम क्या कर सकते हैं, 63/2 लिख सकते हैं। तो पेरीमीटर जो होगा सर्कल का, वही पेरीमीटर ना ये होगा रेक्टेंगल फिगर का भी, वायर तो सेम है,
तो पेरीमीटर क्या हो जाएगा 2πr, 2 कैंसिल, 7 9 जा 63, 22 इंटू 9 क्या हो जाएगा 198। तो अब देखते हैं क्या बोल रहा है। अब यहाँ पे 2 इंटू 7 प्लस 4 11x इक्वल टू 198 है। तो 11 से यहाँ पे कट करेंगे 18, तो x का वैल्यू क्या आ रहा है 9, मीन्स साइड जो है क्या है 9 4 जो 36, स्मॉलर साइड ही पूछ रहा है, ऑप्शन विल बी 2। क्वेश्चन नंबर 14 में क्या कर रहा है, ए एंड बी टुगेदर डू पीस ऑफ वर्क इन 10 डेज। अच्छा, ए प्लस बी 10 डेज में, बी प्लस सी 15 डेज में, सी प्लस ए टुगेदर कैन डू इट इन 20 डेज। क्लियर है। एलसीएम अगर लेंगे तो 60, 15 4 जा 23 जा 10 6 जा 6 4 10 3 13, टोटल कैपेसिटी कितना हो रहा है 13। और क्योंकि ये बी 2 बार सी 2 बार, तो 2 इंटू ए बी बी सी सी ए आ रहा है ना। तो अगर ए बी बी ए प्लस बी प्लस सी का कैपेसिटी निकालें तो 6.5 होगा। अब यहाँ से निकाल लेते हैं सी एल ऑन बिल कंप्लीट द। अच्छा, ये 8 दिन तक वर्क कर रहा है तो 6.5 मीन्स 13/2 इंटू 8, 42 वर्क हो गया, बचा कितना 8 को कौन करेगा सी का एफिशिएंसी क्या होगा हाफ, तीनों का एफिशिएंसी 6.5 है, उसमें से ए प्लस बी का एफिशिएंसी 6 अगर माइनस कर दें तो हाफ बचेगा 1/2 मीन्स 16 डेज, ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन 15, अ मैन गेट्स अ डिस्काउंट ऑफ 30% एंड 20% ऑन हिज फूड बिल। तो सक्सेसिव डिस्काउंट पिछले वाले CI क्वेश्चन में भी बता चुके हैं, x प्लस वाई माइनस एक्स वाई होगा, ठीक है, XY/100। तो क्या करेंगे 30 + 20 माइनस 30 इंटू 20/100, 50 माइनस 600/100 मीन्स 44%। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है ट्रिगो का। अब इसमें देख रहे हैं कि साइन थीटा कॉस थीटा दोनों में 45 यहाँ पे पुट कर नहीं सकते, ठीक है। तो पहले चेंज ही करते हैं, 1 माइनस कॉस है, अगर 1 माइनस कॉस को 1 माइनस कॉस से ही ऊपर मल्टीप्लाई किया जाए तो 1 माइनस कॉस का स्क्वायर बचेगा, होगा ना स्क्वायर। और यहाँ पे नीचे 1 माइनस कॉस से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, जिसको हम क्या कर सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा। तो ये जब बाहर आएगा तो क्या बच जाएगा 1 माइनस कॉस थीटा बाई साइन थीटा, सिर्फ साइन थीटा, ठीक है। अब दूसरा वाला टर्म देखते हैं, कॉसेक थीटा माइनस कॉस थीटा, अगर कॉसेक को करेंगे तो 1 बाई क्या हो जाएगा सेक, 1 बाई साइन थीटा माइनस कॉस बाई साइन थीटा, ठीक है। आप लोग कॉपी में भी प्रैक्टिस करते जाना, 1 बाई साइन थीटा माइनस कॉस बाई साइन थीटा। अब इसको अगर फर्दर सॉल्व करेंगे तो 1 माइनस कॉस थीटा आएगा और नीचे साइन थीटा, यहाँ भी नीचे साइन थीटा डिनोमिनेटर में, तो वो दोनों कैंसिल हो जाएगा, फिर बचेगा 1 माइनस, यहाँ पे प्लस होगा तो 1 प्लस कॉस थीटा मीन्स सेम चीज़, ठीक है। 1 माइनस कॉस थीटा ये इन द अंडर रूट में है, तो 1 माइनस कॉस थीटा से ऊपर नीचे दोनों मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या बचेगा 1 माइनस कॉस स्क्वायर हो जाएगा तो स्क्वायर रूट रिमूव करेंगे तो स्क्वायर भी रिमूव हो जाएगा और यहाँ पे क्या बच जाएगा साइन थीटा। अब देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये जो है 1 माइनस कॉस थीटा इंटू 1 माइनस कॉस थीटा बाई साइन थीटा इंटू साइन थीटा, क्लियर है। मीन्स साइन स्क्वायर थीटा ये हो रहा है, इसको हम क्या लिख सकते हैं 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। अगर 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा इसको लिख दिए तो ये 1 माइनस कॉस मीन्स ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इंटू 1 प्लस कॉस थीटा लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं। 1 माइनस कॉस कैंसिल, 1 माइनस कॉस कैंसिल, लास्टली क्या बचेगा 1 माइनस कॉस बाई 1 प्लस कॉस, 1 माइनस कॉस प्लस 1 माइनस कॉस थीटा बाई 1 प्लस कॉस थीटा इक्वल टू 1 माइनस आर बाई 1 प्लस आर। तो ये जो है आर का वैल्यू क्या आ रहा है कॉस थीटा आ रहा है, ऑप्शन नंबर 4।
क्वेश्चन नंबर 17, एक सर्कल में सेंटर ओ है गिवन, ए बी सी डी साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है विथ ए बी एज डायमीटर। देखते हैं क्या बोल रहा है। ए बी सी डी इज अ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, ए बी सी ए बी डी सी है, यहाँ पे ध्यान रखना है। ए बी डी सी साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है विथ ए बी एज डायमीटर। अच्छा ये डायमीटर है तो मान लेते हैं सेंटर यहाँ पे ओ है, ठीक है, थोड़ा सा ये नीचे होगा। ए सी एंड बी डी प्रोड्यूस्ड, ए सी एंड बी डी ये मान लो प्रोड्यूस कर दिया मैंने ए सी और बी डी को, तो ये कहीं पे जाके मिलेगा, तो ये मिलेगा तो किस पॉइंट पे, ई पे मिल रहा है, ठीक है। सी ई डी 70 डिग्री है, ये क्या है 70 डिग्री। व्हाट इज द मेजर ऑफ सी ओ डी, देखो यहाँ से ये, यहाँ से ये क्या है सी ओ डी, सी ओ डी का मेजर पूछ रहा है। अगर ये 70 है तो इन दोनों का सम क्या होगा, इसका और इसका क्या होगा 110, और ये सेकेंड है तो ये 55 और ये 55। अब ये क्योंकि ये भी रेडियस है ये भी रेडियस है तो साइड इक्वल होगा, तो ये भी 55 होगा। क्लियर है, तो ये कितना हो जाएगा 55 55 110, तो ये 70, ये भी 70, ये तो 55 होगा ही, ये क्या हो जाएगा 70 + 70 140, तो ये आ गया 40। क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 में क्या करा है 1/1 - sin थीटा + 1/1 + sin, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो क्या आएगा 1 + sin थीटा + 1 - यहाँ पे माइनस होगा 1 - sin थीटा बाई 1 + sin × 1 - sin क्या हो जाएगा 1 - sin स्क्वायर मीन्स cos स्क्वायर थीटा, और sin थीटा कैंसिल, तो 2 sec स्क्वायर थीटा इक्वल टू 4 sec थीटा। तो अगर sec कैंसिल करें तो sec थीटा इक्वल टू 4/2 मीन्स 2। sec थीटा का 2 वैल्यू कब हो जाएगा, अगर मान लो cos थीटा का वैल्यू क्या हो गया हाफ, तो थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा 60। क्लियर है, 3 cot 60 √3 और cosec 60 2/√3। सॉल्व कर देना अब, 3 3 जा 9 + 2 11/√3। अब अगर 3√3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा cot 60 होगा 1/√3, क्या होगा 1/√3। 3 × 1/√3 + 2/√3, 3 + 2/√3 मीन्स 5/√3, 5√3/3 लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं, ऑप्शन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 19, गिवन 4 डिफरेंट नंबर्स, द एवरेज ऑफ द फर्स्ट 3 नंबर्स इज 4 टाइम्स, कह रहा है 4 डिफरेंट नंबर है, ठीक है, a + b + c + d, एवरेज ऑफ फर्स्ट 3 नंबर इज 4 टाइम्स द फोर्थ नंबर। अगर इनका ही एवरेज निकालें तो क्या कह रहा है 4 टाइम्स द फोर्थ नंबर ये है, एंड द एवरेज ऑफ ऑल द नंबर इज 52 मीन्स a + b + c + d इक्वल टू 52 × 4 है ना। इसका एवरेज अगर 52 है तो क्या हो जाएगा 208। इसका वैल्यू अगर 208 है और ए बी सी का वैल्यू क्या हो गया, ए बी सी डी का वैल्यू हो गया a + b + c + d, a + b + c का वैल्यू हो गया 12d। अब जरा a + b + c का वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं, 12d + d 13d आ गया 208, तो d का क्या हो जाएगा 13 × 1 = 13 और 6 जा 78। तो वही पूछ रहा है व्हाट इज द एवरेज ऑफ द फर्स्ट 3 नंबर्स a + b + c मीन्स ये 12d हो गया एवरेज, तो 12 × 16 एवरेज पूछ रहा है, तो 4 × d का वैल्यू 16 है तो 4 × 16 64। क्वेश्चन नंबर 20, ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। सबसे पहले क्या करेंगे ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, तो क्या हो जाएगा 7/5
7/5 डिवाइडेड बाई 7 3 जा 21/40, ये हो गया ब्रैकेट में, डिवाइडेड बाई 4/9 माइनस, ये ब्रैकेट में अगर सॉल्व करें तो 7/6 डिवाइडेड बाई 10 2 जा 21/2 इंटू 36/5 इंटू 5/12। चलो जल्दी से इसको सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे? 7/5 इंटू 40/21, 5 8 जा 40, तो ये आ गया 56/21 डिवाइडेड बाई 4/9 माइनस 7/6, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे 7/6 इंटू 10/21 इंटू 36। तो ज़रा देखते हैं, 7 3 जा 21, यहाँ पे पहले डिवाइड करना है, ठीक है ना? पहले क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे। 7/6 इंटू 2/21, 7 3 जा 21, 2 3 जा 6, मीन्स 1/9 इंटू 36/5, तो ये क्या हो जाएगा 4/5 इंटू 5/12, तो 4/5 ये आ गया 56/21 इंटू 9/4, 7 3 जा 3 3 जा 4 से 14 और 7 से 2, तो ये आ गया 6, 6 माइनस ये जो है ये कितना आया था 1/9 इंटू 36, 4/5, 4/5 इंटू 5/12, 1/3, 6 माइनस 1/3 आया, 6 3 जा 18, 18 माइनस यहाँ 5/12 भी मल्टीप्लिकेशन में है, और यहाँ पे क्या है 1/9, 1/9 इंटू 4/5, 5 5 कैंसिल, 1/3, और यहाँ पे क्या आ गया 2 3 जा 6, 6 माइनस 4/5 इंटू 5/12, सॉरी फिर से करते हैं इसको, ठीक है? यहाँ पे कहीं गड़बड़ हुआ है, देखते हैं। क्या करना है? 7/5 डिवाइडेड बाई 7/10 ऑफ मीन्स 7 3 जा 21, 10 4 जा 40, ठीक है, 21/40, तो पहले ब्रैकेट को सॉल्व करना है, तो 7/5 इंटू 40/21, 7 3 जा 5 8 जा, ठीक है, 8/3 आ गया, डिवाइडेड बाई 4/9 मीन्स 9/4, तो यहाँ 3 3 जा 9 और 4 2 जा 8, तो ये तो 6 है, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस में ब्रैकेट वाला पार्ट सॉल्व करना है, 7/16 डिवाइडेड बाई क्या है 10 2 जा 21/2, तो 7/16 21/36/5, तो पहले इसको कर लेते हैं, इंटू 2/21, 7 3 जा 21, 2 8 जा 16, तो 1/24 आया। इसको 36 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 12 2 जा 24, 12 3 जा 36, ये आ रहा है 3/10, 3/10 कहाँ पे माइनस में, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे 5/12 से, तो 3 से यहाँ कैंसिल होगा 4, 5 से कैंसिल होगा 2, तो ये बच गया कितना, ये आ गया 6 माइनस 1/8, तो 47/8, ठीक है। मिस्टेक हो जाता है कभी कभी। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 21 में क्या कह रहा है, अगर इफ वन ऑफ द एंगल ऑफ अ ट्रायंगल इज 64 डिग्री देन द एंगल बिटवीन द बाइसेक्टर ऑफ द अदर टू इंटीरियर। ये तो सिंपल सा क्वेश्चन देखते के साथ आपको मारना होगा। ए बी सी एक ट्रायंगल है, 64 ये है एंगल ए, देन द एंगल बिटवीन द बाइसेक्टर ऑफ द अदर टू इंटीरियर एंगल्स इज, इसके बाइसेक्टर और इसके बाइसेक्टर जहाँ पे मिलते हैं
वो इन सेंटर कहलाएगा। और इसका वैल्यू होता है 90 + 64 मीन्स 90 प्लस एंगल ए बाई 2, तो 90 + 32 मीन्स 122। क्वेश्चन नंबर 22, प्राइस ऑफ ए कमोडिटी इज इंक्रीज्ड बाई 36। मान लेते हैं वो प्राइस था इतना 100, क्वांटिटी भी 100, प्राइस 136 इंक्रीज हो गया तो 36% टू 136, और क्वांटिटी पर डिक्रीज्ड बाई 30 तो 7। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 1000 आएगा, 10,000। और इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 91, 13 7 जा क्या होगा 91, 91 प्लस 6 7 जा 42, तो 952 9,500। अगर 9,520 आया तो कितना का हो रहा है 480 का। व्हाट इज द परसेंटेज इंक्रीज या डिक्रीज। 480 का कितना में से 10,000 में से परसेंटेज आ गया कितना 20 है ना, 4.8% डिक्रीज। ऑप्शन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 23 में क्या कह रहा है देखते हैं। x इक्वल टू माइनस, अच्छा x इज नॉट इक्वल टू -1 2 और 5, तो सिंप्लीफाइड वैल्यू क्या होगा, मतलब x का वैल्यू अगर ये आ रहा है तो नहीं होगा। देखते हैं क्या होगा 2 × x³ - 8, तो जैसे यहाँ पे दिखा a³ - b³ का फॉर्म यहाँ पे ब्रेक कर लेना है, x - 2 a - b × a² प्लस ab प्लस b² मीन्स 4। क्लियर है। और यहाँ पे x² - x - 2 इंटू क्या करेंगे x² + 2x + 1 बाई x², यहाँ भी ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है, -5x - 4x - 5, तो इसको हम लिख सकते हैं x - 5 - 4, अगर -4 और यहाँ पे -x है, ठीक है, सिर्फ x है, तो यहाँ जब -1 कॉमन लेंगे तो बचेगा क्या x - 5 मीन्स ये जो वैल्यू है इससे हम लिख सकते हैं x + 1 × x - 5 लिख सकते हैं। फिर इंटू कर देंगे, यहाँ पे डिवीजन जो है 3 × x - 5 आ जाएगा, ठीक है, ये वाला कर रहे हैं, कौन सा है इस वाले को। तो देखो क्या करते हैं x² + 2x + 4, ये तो सिंपल सा कैंसिल हो रहा है, और x - 5 x - 5, इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा x² - 2x + x -2, x कॉमन लेंगे तो x - 2 प्लस 1 कॉमन लेंगे तो x - 2, इसे भी हम लिख सकते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन से निकाल सकते हैं इसे x + 1 x - 2। अगर x - 2 ऊपर भी है x - 2 नीचे भी है तो यहाँ क्या बच रहा है x + 1 और x + 1, x + 1 × x + 1 क्या होता है x + 1 का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा, ये कैंसिल, तो बचेगा क्या 2 और 3, सिर्फ 2 और 3, तो हो जाएगा आंसर 6। क्वेश्चन नंबर 24 में कह रहा है द मार्क प्राइस ऑफ एन आर्टिकल इज 400। एक डिस्काउंट मिलता है 20% का, मीन्स वो कितने पे बेचेगा 80%, 4/5, तो क्या हो जाएगा 320 हो जाएगा। सेलिंग प्राइस, अ शॉपकीपर मेक्स अ प्रॉफिट एट 32 का प्रॉफिट कर रहा है किस पे 320 पे, गेन परसेंट क्या हो जाएगा 320 - 32 मीन्स 288 × 100। अब इसको अगर कैंसिल करें तो 8 टाइम्स होगा 4 8 16 और 144, तो 16 9, तो 100/9 को क्या कर सकते हैं 11 होल 1/9% आंसर। एंड द लास्ट क्वेश्चन ग्राफ। गिवन बार ग्राफ रिप्रेजेंट्स द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इनरोल्ड फॉर अ वोकेशनल कोर्स इंस्टीट्यूट ए एंड बी। इंस्ट्रक्शन तो पढ़े ही होंगे पहले। कह रहा है किस ईयर में स्टूडेंट्स जो इनरोल्ड हैं वो x% मोर हैं, जो कि x का वैल्यू 25 से 30 है,
मीन्स 26, 27, 28, 29 इतना परसेंट होना चाहिए, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखते हैं 2014 में, 15 में, 14 में कितना इंक्रीज हो रहा है। 14 में जो इंक्रीज हो रहा है ये 160 था, 160 से यहाँ देखते हैं 225 हो रहा है। तो यहाँ पे इंक्रीज कितना हो रहा है 65 का। फिर यहाँ पे कितना हो रहा है 80 का, यहाँ पे हो रहा है 80 का इंक्रीज। तो 65 बाई यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है 160 में, ठीक है। तो 160 जैसे ही हम लोग करेंगे ये आएगा परसेंटेज में 40 पॉइंट समथिंग, ठीक है 65। बट ये जो 20 280 है, क्या है 280, तो 80 का इंक्रीज 280 में हो रहा है। तो इससे देखते हैं कितना आता है 800 बाई 28 मीन्स 400 बाई 14 मीन्स 200 बाई 7, 200 बाई 7 का 28.7% होगा, ठीक है ना, 28.56 और ये इसके बीच में आ रहा है। तो आगे बढ़ने का ज़रूरत ही नहीं है, 2015 विल बी द आंसर। ग्राफ में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, उसके लिए सॉरी। चलिए थैंक यू।